दोस्तों अगर आप अपने YouTube वीडियोज़ के लिए फ़नी साउंड डाउनलोड करना चाहते हैं और आप ये चाहते हैं कि हम अपने वीडियोज़ में जो साउंड इफ़ेक्ट डालते हैं, उससे हमें कोई भी कॉपीराइट ना आए, तो आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे कि आप काफ़ी ज़्यादा म्यूज़िक और म्यूज़िक के साथ आप काफ़ी ज़्यादा जो साउंड इफ़ेक्ट होते हैं, आप वो सारे जो कि साउंड्स को आप फ्री में डाउनलोड करके अपनी वीडियोज़ में डाल सकते हैं और आपको कोई भी कॉपीराइट क्लेम या कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आएगा। वो एकदम से फ्री होगा। अब ये कैसे, इसके लिए आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना ही होगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आकाश और आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। चैनल पे दोस्तों पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करिएगा। तो चलो आज तो देखिए गाइस, हम अपने फोन की स्क्रीन पे आ चुके हैं और यहाँ पे हमारी टॉपिक है कि हम अपनी YouTube वीडियोस के लिए फ्री साउंड कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस, इसके लिए आपको अपने क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। ठीक है गाइस, अपने फोन पे आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है एंड क्रोम ब्राउजर को ओपन करने के बाद ऊपर आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिलता है, इसमें क्लिक कर दें और जैसे इसमें क्लिक कर देंगे तो यहाँ से आपको कुछ ऑप्शन शो होंगे। तो यहाँ से आपको डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन मिलता है, आप इसमें चेक कर देना। जैसे इसमें चेक कर देंगे तो यहाँ से फिर आपको सर्च का ऑप्शन मिलेगा, इसमें क्लिक करें एंड इसमें क्लिक करने के बाद आपको टाइप करना है यूट्यूब म्यूजिक लाइब्रेरी। ठीक है गाइस, तो आपको यूट्यूब म्यूजिक लाइब्रेरी टाइप करके सर्च पे क्लिक करना है। सर्च पे जैसे क्लिक कर देंगे तो यहाँ से आपको कुछ इस तरह के जो कि वेबसाइट देखने के लिए मिल जाएंगे, निकल के आ जाएंगे। तो गाइस, यहाँ से आपको जो सबसे ऊपर मिलती है ना, तो ये ऐड वेब लिंक है, तो आप इसमें क्लिक मत करिएगा। यहाँ से आपको यूट्यूब का ऑडियो लाइब्रेरी का जो ऑप्शन मिल जाएगा, तो गाइस आप इसी को क्लिक करना है। तो आप परेशान मत होना, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक इस वेबसाइट का डाल दिया, तो आप उसमें क्लिक करके डायरेक्टली आप आ सकते हैं। तो यहाँ से गाइस मैं इसमें क्लिक कर दूंगा। ठीक है, तो यहाँ से जैसे हम इसमें क्लिक कर देंगे तो हमारा यूट्यूब ब्राउजर ओपन होगा। फिर यहाँ से आपको गूगल क्रोम ब्राउजर को सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ से आपको मिल चुका, तो आप यहाँ से गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लें, सेलेक्ट कर लें। फिर उसके बाद यहाँ से आपका youtube.com जो कि लाइब्रेरी पेज ओपन होगा। ठीक है, यहाँ से देखिए, यहाँ पे ये पेज ओपन हो रहा है। अब देखो गाइस, यहाँ से आपको कुछ इस तरह देखने के लिए मिलेगा। तो गाइस मैं आपको बता दूं, यहाँ से आपको बहुत सारे जो कि साउंड देखने के लिए मिल रहे हैं, जो कि फ्री में आप बहुत सारे साउंड जो कि डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन गाइस, यहाँ से आपको साउंड इफेक्ट चाहिए ना, म्यूजिक नहीं चाहिए, आपको साउंड इफेक्ट चाहिए। तो यहाँ से आपको साउंड इफेक्ट से ये देखिए, यहाँ पे ऑप्शन मिलता है सेकंड में, तो आप इसमें क्लिक कर दें एंड जैसे इसमें क्लिक कर देंगे तो यहाँ से आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट के ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ से आपको बहुत सारे जो कि साउंड इफेक्ट देखने के लिए मिल रहे हैं। तो यहाँ से मैं आपको कोई प्ले करके भी दिखा सकता हूँ। यहाँ से किड्स प्लेइंग का ऑप्शन मिलता है, इसमें क्लिक करूंगा, ये प्ले का देखिए। यहाँ से आपको बहुत सारे जो कि साउंड देखने के लिए मिल जाएंगे। नहीं तो आप डायरेक्टली यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं, जो भी आपका साउंड अगर नहीं मिल रहा तो आप यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं। सर्च का ऑप्शन मिल जाता है आपको, तो सर्च भी कर सकते हैं। और उसके बाद देखो गाइस, यहाँ से आपको साउंड तो मिल जाएंगे, आप अपने हिसाब से जो कि आप अपना पसंद का साउंड डाउनलोड कर लेंगे। ठीक है, मतलब अब आपको डाउनलोड करना रहा तो आप कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो डाउनलोड करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, आपको राइट में ही आपको देखिए डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, एरो, ये देखिए डाउनलोड का जो ऑप्शन मिलता है यहाँ पे। आप किसी भी साउंड पे जैसे क्लिक करेंगे, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, मैं इस वाले साउंड पे क्लिक करूंगा ना, तो यहाँ से आपको राइट साइड पे डाउनलोड का एरो मिल जाएगा, ये देखिए। तो आपको डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। जैसे आप डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे तो आपका ये सॉन्ग बहुत इजी तरीके से आपके गैलरी में डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। ये देखिए गाइस, साथ में आपको डाउनलोडिंग का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप इस तरह बहुत इजी तरीके से फ्री साउंड, फ्री फनी साउंड आप डाउनलोड कर सकते हैं और आपको कॉपीराइट नहीं आएगा। तो ये थी गाइस आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आएगी तो कमेंट्स करके जरूर बताना। तो चलो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।